राम राम बेटा, राम राम है। मैं थाने दांसी के बारे में एक दवाई बताऊं। बलगन जमजे, मलबो जमजे, भी गुर्दो गुर्दो आप काम करा जदे तो डॉक्टर की दवाई कौन लगा एक टाइम में। अरबिंग माँ एक अपने देसी दवाई है, अनार को छोड़ो, लूण की चिमठी गाल लियो माँ चाह पत्ती गाल लियो, गाल के अरबिन खूब उकाल लियो, उकाल के छान गे और वो पानी थे 2 गुटका 2-3 दिन पी के देखो, न्यायो कर के पी के देखो, बलगन निकल जाएगी, दांसिया आ गए, कालजो साफ हो जाएगो। तो बस एक मुख दवाई कौन लगा, देसी दवाई लाग जी बेटा, यार आ थे करके पिताइयो तो दांसी बंद हो जी, छाती साफ हो जी सी, और मलबो जमेड़ा वो ही निकल जी सी। राम राम।